मॉर्निंग भाई लोगों, एक बार मेरे चारों तरफ देखो, क्या मौसम हो रहा है ना। और इस मौसम के अंदर मैं जा रहा हूँ सोलो कैंपिंग करने के लिए। तो भाई लोगों, मैंने सारी चीजें ले ली है जरूरत की, और इस बार कुछ ज्यादा ही ले ली है। ये देखो भाई, थार के साथ साथ में हमारे पास डर्ट बाइक भी है। इसके अंदर गाइस बर्फ है, कोल्ड ड्रिंक्स है, पानी है और एक्स्ट्रा पेट्रोल है, और जितनी भी भाई जरूरत की चीजें हैं ना, वो मैंने सारी भरी है। ये देखो, तो मेरे पास सब कुछ है जिससे कि मैं सोलो कैंपिंग